नीचे है गहरी खाई और रास्ते में नज़र आते हैं बर्फ़ के बड़े अंबार और उसके बाद हसीन तरीन रत्ती गली की आबशार। उसके बाद नज़र आती है खूबसूरत हसीन रत्ती गली झील। नीलम वैली आज़ाद कश्मीर आने के लिए मोटरवे तो इस्तेमाल करनी है, उसके बाद आ जाना है अपने मरी में। सीज़न पीक पे और मरी एक्सप्रेस वे के टोल प्लाजा भी यहाँ से तकरीबन 100 मीटर दूर है और लंबी कतार लगी हुई है गाड़ियों की। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तो आज है 6 जुलाई और हम लोग अभी रत्ती गली जीप पे जाने के लिए रेडी हैं। जीप्स भी रेडी हैं और मैं